نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله. محترم بھائیو اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم سب سے پہلے قرآن کریم سے ایک چھوٹی سی آیت، سورہ البقرہ آیت نمبر 238 نمبر کی یہ آیت ہے، اسے سمجھیں گے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتین. اپنی نمازوں کی حفاظت کرو، خاص کر درمیانی نماز کی، اور اللہ کے سامنے ادب اور ونرمتا کے ساتھ کھڑے ہوا کرو. یہ آیت کریمہ ہمیں یہ حکم دے رہی ہے کہ ہم نمازوں کی پابندی کریں. کلمہ لا الہ الا اللہ کے اقرار کے فوراً بعد جو فریضہ ہم پر ضروری ٹھہرتا ہے وہ ہے نماز، اور جب تک کہ جان میں جان رہتی ہے تب تک کے معاف نہیں. یہی وہ نماز ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک تھی، اور کل قیامت کے دن سب سے پہلے اسی نماز کے بارے میں ہم سے پوچھا جائے گا. اگر نماز صحیح نکلی تو ساری عبادتیں صحیح، اگر نماز خراب ہوئی تو ساری عبادتیں خراب. گویا کہ نماز ہی ہماری نجات کے لیے معیار ہے، بلکہ یہی نماز وہ عبادت ہے کہ چھوٹے بچے کو بھی جب کہ وہ 7 سال کے ہو جائیں اس کا حکم دیا جائے گا، اور 10 سال کے ہو جائیں اور نماز نہ پڑھتے ہوں تو ان کی پٹائی کی جائے گی. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں نماز کی حفاظت کرنے کا حکم دیا، اور صرف نماز کی حفاظت کرنے کا حکم نہیں دیا بلکہ نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنے کا حکم دیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ نماز کی حفاظت کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ نماز کو وقت پر ادا کیا جائے، اس لیے کہ نماز وقت کی پابندی کے ساتھ ہی فرض ہے. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، کہ نماز ایمان والوں پر وقت کی پابندی کے ساتھ فرض ہے. اور صحیح بخاری کی روایت ہے، حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، کیا پوچھا؟ کہ ای العمل افضل، کون سا عمل سب سے زیادہ فضیلت رکھنے والا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، الصلاۃ علی وقتها، نماز اس کے وقت پر پڑھنا سارے عملوں میں سب سے زیادہ اہمیت رکھنے والا عمل ہے. گویا کہ اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ دنیا کے جتنے بھی کام ہیں ان کاموں میں سب سے زیادہ اہمیت رکھنے والا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ ہم نماز کو اس کے وقت پر ادا کریں. 5 نمازوں کی پابندی کا حکم دینے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں حکم دیا ہے، درمیانی نماز کی پابندی کرو، نماز وسطی کی پابندی کرو، صلاۃ وسطی کی پابندی کرو. صلاۃ وسطی سے کیا مراد ہے؟ یہ عصر کی نماز ہے، یہ درمیانی نماز سے مراد عصر کی نماز ہے. یعنی عصر کی نماز کی بہت ہی اہمیت بیان کی گئی ہے، اسی لیے اللہ نے کہا کہ عام جو 5 نمازیں ہیں ان سب کی پابندی کرو، والصلاۃ الوسطی، اور درمیانی نماز کی بھی پابندی کرو. گویا کہ اللہ یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ ساری نمازیں بہت اہمیت رکھتی ہیں، لیکن ان نمازوں میں عصر کی نماز اور زیادہ اہمیت رکھنے والی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ احزاب کا جو یدھ ہوا تھا، اس یدھ کے موقع سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا تھا، ملأ اللہ بیوتہم وقبورہم نارا کما شغلونا عن الصلاۃ الوسطی، کہ ان دشمنوں نے ہمیں نماز عصر سے مشغول کر دیا،
अल्लाह ताला उनके घरों को और उनकी कब्रों को आग से भर दे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत थे सारी इंसानियत के लिए। उसके बावजूद भी जब जंगे अहज़ाब में लोगों ने आपको मशगूल कर दिया, यहाँ तक कि असर की नमाज़ ना पढ़ सके, तो आपने उन पे बददुआ किया इसकी अहमियत की वजह से। बल्कि असर की नमाज़ की ताकीद इसलिए भी की गई है कि ये नमाज़ जो है ना मशगूलियत के वक्त के बीच आती है। आमतौर पर लोग कामों में लगे हुए होते हैं या जो कामों में नहीं हैं, कैलूला का वक्त होता है, कुछ लोगों के आराम करने का वक्त होता है, इसको कैलूला का वक्त कहते हैं। तो ऐसे वक्त में एक इंसान इस नमाज से गाफिल हो सकता है, इसीलिए ख़ास तौर पर असर की नमाज की बहुत ताकीद की गई। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायत के मुताबिक क्या फ़रमाते हैं, आप फरमाते हैं अल्लदी तफूतुहु सलातुल असर फकअन्नमा उतिरा अहलहू व मालहू, जिसकी असर की नमाज छूट जाती है समझ लो कि उसके घर वाले और उसके सारे माल तबाह हो गए। कितनी बड़ी बात है, यानी अगर हमें किसी के बारे में ख़बर मिले कि उसकी फैमिली के सारे लोग एक्सीडेंट में मर गए और उसका सारा माल भी तबाह हो गया, जो कुछ भी उसके पास माल था सब तबाह हो गया, ऐसा नहीं होता किसी के साथ। इंसान मरता है तो माल बच जाता है, और अगर इंसान मरता भी है तो सब लोग एक ही मर्तबा नहीं मरते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमा रहे हैं कि जिसकी असर की एक वक्त की नमाज छूट गई, समझ लो कि गोया के उसके सारे माल बर्बाद और उसकी सारी फैमिली तबाह हो गई। कितनी सख्त बात कही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। इसी से हमें असर की नमाज की अहमियत समझ में आती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असर के जैसे ही फजर की नमाज की भी अहमियत बयान की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं मन सल्ला सुबह फहुवा फी ज़िम्मतिल्लाह, जिसने सुबह की नमाज पढ़ ली वो अल्लाह की गारंटी में आ गया। तो इससे पता ये चलता है कि पांच वक्त की सारी नमाज़ें अहमियत रखती हैं, लेकिन उन नमाज़ों में असर की बड़ी अहमियत है और फजर की नमाज की भी बड़ी अहमियत है। अल्लाह ने फरमाया हाफिज़ु अलस्सलावात वस्सलातिल उस्ता वक़ूमु लिल्लाहि क़ानितीन, और अल्लाह के हुजूर अदब के साथ खड़े हो, खुशू और खुदू के साथ विनम्रता के साथ खड़े हुआ करो। इसमें इस बात की तरफ इशारा है कि नमाज में हम जाएं तो हमारे अंदर खुशू हो, नमाज में जाएं तो हमारे आदा और जवारे ढीले हों और उसका असर, नमाज का असर ज़ाहिर हो रहा हो हमारे ऊपर। ऐसा कैसे हो सकता है कि हम नमाज में खुशू और खुदू बरकरार रख सकें? तो कुछ काम करने होते हैं जिनको अगर हम बरतते हैं तो नमाज में खुशू और खुदू बरकरार रख सकते हैं। सबसे पहले नंबर पर नमाज की तैयारी करें। आमतौर पर जब हम नमाज में जाते हैं तो नमाज से बाहर हमारा जहन क्यों चला जाता है? इसलिए कि हम नमाज की तैयारी नहीं करते। जब हम नमाज की तैयारी करेंगे, अदान सुनते ही वदू करेंगे और अच्छा लिबास पहन करके मस्जिद की तरफ जाएंगे, तो अजीब तरीके से नमाज की आत्मा, नमाज की रूह को हम अपनी नमाज में पा सकते हैं। दूसरे नंबर पर अल्लाहु अकबर कहते हुए हम अल्लाह की महानता को मन में बैठाएं। जब हम कहें अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, तो ये सोचें कि दुनिया की सारी ख्वाहिशें पीठ के पीछे हैं और अल्लाह से अभी हम बात कर रहे हैं। अल्लाह सबसे बड़ा है, माल की मोहब्बत पीठ के पीछे, औलाद की मोहब्बत पीठ के पीछे, दुनिया की मोहब्बत पीठ के पीछे, अब सिर्फ़ हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की महानता को ज़हन में बैठाए हुए हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, तो अजीब तरीके से नमाज की रूह हमें मिलेगी। तीसरे नंबर पर हम जब नमाज में जाएं तो मौत को याद कर लें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया सल्लु सलात मुअद्दे, ऐसे इंसान के जैसे नमाज पढ़ो जिसको लग रहा हो कि अब इसके बाद नमाज पढ़ने का मौका नहीं मिलेगा। तो किस अंदाज में वह नमाज पढ़ेगा? हो सकता है कि इसके बाद हमारी मौत हो जाए।
तो नमाज में हम जाएं तो ये सोचें कि हो सकता है कि फिर इसके बाद हमको ज़मीन पर जीना नसीब ना हो सके, तो ये सोच करके नमाज़ पढ़ेंगे तो नमाज की रूहें कुछ और होगी। और चौथे नंबर पर नमाज में एहसान की कैफियत पैदा करें। एहसान की कैफियत क्या है? अंतहबुदल्लाह का अन्ना का तरा फ़ैलम तकन तरा हो फ़ैन हो यार, अल्लाह की इबादत ऐसे करो गोया कि तुम अल्लाह को देख रहे हो। अगर ये एहसास पैदा नहीं होता है तो ये सोचो कि अल्लाह तुझे देख रहा है। जब ये कैफियत पैदा होगी ना तो अजीब तरीक़े से नमाज की रूह पैदा हो सकेगी नमाज के अंदर। और पाँचवें नंबर पर नमाज में जो सूरतें पढ़ रहे हैं, जो दुआएं पढ़ रहे हैं, उन सूरतों के मानी हमें मालूम हो, उन दुआओं के मानी भी हम जानते हों। अगर हम उन सूरतों के मानी को जानेंगे, उन दुआओं के मानी को जानेंगे, तो अजीब तरीक़े से हम नमाज की रूह अपनी नमाज में पैदा कर सकेंगे। तो गोया के मानी को जानते भी हों और फिर उन पर गौर भी कर रहे हों, अगर ये दोनों चीज़ें जमा हो जाएंगी तो अजीब तरीक़े से हम नमाज में जाएंगे तो नमाज का मज़ा मिलेगा, नमाज की चाशनी मिलेगी। अगर ये सारा काम करने के बावजूद भी अगर जहन इधर उधर भटक रहा है तो आखिरी काम ये करना है कि नमाज के अंदर ही बाएं तरफ 3 मर्तबा थूक दें और औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, हाथ बांधे हुए औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, तो नमाज के अंदर ही 3 मर्तबा बाएं तरफ थूक दें और कहें औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आपके अंदर जो वसवसा आ रहा था या आपका ज़हन इधर उधर जा रहा था उससे आप बच सकते हैं। तो ये रही ये आयत और उसका मफ़हूम।